बच्चों देखो, डोरेमोन तो नोबिता को ढूंढने जा रहा है। नोबिता अपनी ट्रैक्टर गाड़ी को लेकर गया था, लेकिन पता नहीं कहाँ चला गया। डोरेमोन ट्रक गाड़ी को लेकर नोबिता को ढूंढने जा रहा है। चलो हम भी नोबिता को ढूंढने चलते हैं, डोरेमोन के साथ चलते हैं बच्चों। चलो चलो। अरे अरे डोरेमोन रुको, देखो हमारा नोबिता तो यहाँ खड़ा हुआ है, लेकिन ये क्या हुआ? यहाँ तो नोबिता की ट्रैक्टर गाड़ी टूटी हुई पड़ी है। अरे देखो, ये किसने किया? अरे नोबिता क्या हो गया? अरे नोबिता तो रो रहा है। अरे नोबिता तुम क्यों रो रहे हो? अरे मैं तो अपनी ट्रैक्टर गाड़ी के साथ खेल रहा था, कुछ बदमाश लोगों ने मेरी ट्रैक्टर गाड़ी को तोड़ दिया। डोरेमोन मैं अब क्या करूं? मेरी ट्रैक्टर गाड़ी तो इतनी प्यारी थी। अरे नोबिता रोना बंद करो। चलो कोई बात नहीं, ये गाड़ी टूट गई तो क्या हुआ? चलो डोरेमोन तुम्हारे लिए नई गाड़ी लेकर आएगा। चलो चलो डोरेमोन से पूछते हैं। डोरेमोन नोबिता के लिए नई गाड़ी लेकर आओ ना। अच्छा ठीक है। चलो नोबिता, हम तुम्हारे लिए एक नई ट्रैक्टर गाड़ी लेकर आते हैं। देखो बच्चों, नोबिता की ट्रैक्टर गाड़ी को बदमाशों ने तोड़ दिया। अब नोबिता को डोरेमोन नई ट्रैक्टर गाड़ी दिलाने वाला है। चलो चलो आगे चलते हैं, देखते हैं नोबिता की नई ट्रैक्टर गाड़ी कहाँ मिलेगी। अरे अरे रुको ट्रक गाड़ी, देखो यहाँ तो हमारे हलक भाई गाड़ी लेकर खड़े हुए हैं। चलो बच्चों, हम हलक भाई को अपने साथ ले चलते हैं। ओहो हलक भाई, आप यहाँ क्यों खड़े हो? आप हमारे साथ चलो, हमें आपकी मदद की बहुत जरूरत है। कुछ बदमाशों की धुलाई करनी है। वो हमारे नोबिता की ट्रैक्टर गाड़ी को तोड़कर चले गए और नोबिता के लिए नई गाड़ी भी लेकर आनी है। चलो हलक भाई, आप हमारी मदद करो, हमारे साथ चलो। उन बदमाशों को पकड़कर उनकी खूब धुलाई करने वाले हैं। चलो ट्रक गाड़ी। अरे अरे रुको ट्रक गाड़ी, देखो लगता है वो एक बदमाश तो यहाँ खड़ा हुआ है। अरे इस ट्रैक्टर गाड़ी को तोड़ने की कोशिश कर रहा है। चलो हलक भाई जल्दी आओ, इस बदमाश की धुलाई करो। मारो इसे हलक भाई, मारो मारो मारो। बदमाश गाड़ियाँ तोड़ता है। देखो इसी बदमाश ने नोबिता की गाड़ी तोड़ी थी। इसके और भी साथी हैं, चलो इसकी धुलाई करते हैं। हलक भाई इसको छोड़ना नहीं, खूब धुलाई करो। देखो कितना शैतान बदमाश लग रहा है। देखो बच्चों, इसने नोबिता की गाड़ी को तोड़ दिया था। चलो हलक भाई से इतनी मार खाकर भाग जाओ यहाँ से। देखो बच्चों, उस बदमाश को हलक भाई ने भगा दिया। अरे देखो वो ये गाड़ी तोड़ने वाला था, लेकिन ये बच गई। हम सही टाइम पर पहुँच गए। चलो इसका टायर अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, पता नहीं किसकी गाड़ी उठा लाया था ये बदमाश। चलो हलक भाई, अब आप ट्रक गाड़ी में बैठ जाओ। लगता है हमें बाकी के बदमाश भी आगे मिलने वाले हैं और नोबिता की नई गाड़ी भी डोरेमोन आगे देगा। चलो चलो। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो शिजुका खड़ी हुई है। अरे शिजुका की डंपर गाड़ी तो यहाँ पलट गई है। अरे ये किसने किया? ओह देखो बच्चों, एक बदमाश यहाँ खड़ा हुआ है। अरे ये तो यहाँ भी गाड़ियाँ तोड़ रहा है। चलो हलक भाई जल्दी आओ, इसके भी उस बदमाश की तरह खूब धुलाई करो। देखो बच्चों, देखने में ये बदमाश कितना डरावना लग रहा है। बच्चों ये बहुत बदमाशी कर रही हैं, इनकी धुलाई करनी ही पड़ेगी। मारो हलक भाई से, मारो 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 मारो। बदमाशों तुम नहीं मानने वाले, तुम्हारी धुलाई होनी ही चाहिए। मारो हलक भाई, इसकी खूब धुलाई करो। देखो हलक भाई, इसे पकड़कर घुमाओ जल्दी से। ये देखो बच्चों, हलक भाई इसे जोर जोर से घुमा रही हैं और यहाँ से उड़ा दो। देखो बच्चों, उस बदमाश को हलक भाई ने यहाँ से उड़ा दिया। बड़े शैतानी करते हैं, कितना नुकसान किया है गाड़ियों का। देखो सुजुका की डंपर गाड़ी तो यहाँ पलटा दी है। अरे सुजुका चलो चलो, तुम हमारे साथ चलो। नोबिता को नई ट्रैक्टर गाड़ी मिलने वाली है, डोरेमोन इसे नई गाड़ी देगा, तुम भी देख लेना। देखो बच्चों, पहले हम सुजुका की ट्रक गाड़ी को सीधा करते हैं। अरे सुजुका की पास तो कितनी रेसिंग कार है। वाह कितनी प्यारी प्यारी न्यू रेसिंग कार्स। सुजुका इन्हें लेकर घर जा रही थी।
रास्ते में बदमाश मिल गया। उस बदमाश ने डंपर गाड़ी को पलटा दिया। वो भी लगता है ये रेसिंग कार लेके जाने वाला था। उससे पहले हम पहुंच गए। हलक भाई ने उसकी धुलाई कर दी। देखो बच्चों, कितनी प्यारी प्यारी रेसिंग कार्स है। देखो, हमने डंपर गाड़ी को फुल कर दिया है। बाद में सिजुका अपनी गाड़ी ले जाएगी। अरे ये देखो, यहाँ ट्रैक्टर गाड़ी को तोड़ने की पूरी कोशिश की उस बदमाश ने। चलो इन्हें रेडी करते हैं। ये है महिंद्रा ट्रैक्टर और ये देखो, ये न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर है बच्चों। इसका टायर ये रहा। चलो अटैच कर देते हैं। देखो, दोनों गाड़ियाँ बिल्कुल रेडी हो गई। चलो चलो डोरेमोन ट्रक गाड़ी को लेकर जल्दी आगे चलो। वो एक बदमाश और रह गया, उसके भी धुलाई करनी है। अरे अरे रुको ट्रक गाड़ी, देखो बच्चों, रास्ते में तो टायर पड़े हुए हैं। अरे इतने प्यारे प्यारे टायर किसके हो सकते हैं? लगता है उन बदमाशों ने गाड़ियों को तोड़कर उनके टायर यहाँ रास्ते में डाल दिए। चलो बच्चों, ये टायर हम अपने साथ ले चलते हैं। इनकी गाड़ी शायद हमें आगे मिल जाए। चलो ट्रक गाड़ी, जल्दी जल्दी आगे चलो। अरे देखो, यहाँ तो वो ट्रैक्टर गाड़ियाँ और यहाँ तो टूटी हुई गाड़ियाँ पड़ी हुई है। अरे ये क्या, इन गाड़ियों पर तो जहरीली मक्खियाँ आकर बैठ गई। अरे देखो बच्चों, ये तो बड़ी खतरनाक लग रही है, लेकिन वो बदमाश दिखाई नहीं दे रहा। लगता है वो आगे चला गया इन गाड़ियों को तोड़कर, और इन गाड़ियों पर जहरीली मक्खियाँ आकर बैठ गई। चलो हल्क भाई, जल्दी आओ, इन मक्खियों को यहाँ से उड़ा दो, नहीं तो हम इनमें टायर अटैच नहीं कर पाएंगे। मारो इन्हें, मारो मारो मारो। देखो बच्चों, ये हलक भाई से मार खा रही है मक्खी। चलो चलो भागो यहाँ से। देखो बच्चों, हलक भाई ने उस मक्खी को यहाँ से उड़ा दिया। चलो चलो भाग जाओ यहाँ से, जहरीली मक्खियों भागो यहाँ से। देखो बच्चों, हलक भाई ने मक्खियों को उड़ा दिया है। चलो चलो अब इन गाड़ियों को ठीक करते हैं। अरे ये तो जेसीबी है। देखो बच्चों, कितनी प्यारी जेसीबी। अरे ये फार्म ट्रैक्टर है। चलो चलो इनके टायर हम ट्रक गाड़ी से नीचे लेकर आते हैं। ये देखो, चलो अब इसके टायर अटैच करते हैं। ये फार्म ट्रैक्टर है बच्चों। इसके टायर कौन से हैं? ये देखो, ये ग्रीन वाले इस फार्म ट्रैक्टर के टायर हैं। चलो चलो जल्दी से इसके टायर अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, फार्म ट्रैक्टर रेडी हो गया। चलो जेसीबी के टायर अटैच करते हैं। देखो बच्चों, हमने इस प्यारी सी जेसीबी को भी रेडी कर दिया। ये देखो, इसके टायर अटैच हो गए। दोनों गाड़ियां बिल्कुल ठीक है। चलो हलक भाई, अब जल्दी आगे चलते हैं। अरे रुको ट्रक गाड़ी, देखो हमारे आगे तो एक और टायर आ गया। अरे ये किसका टायर है? चलो बच्चों, इसे ट्रक गाड़ी में डाल लेते हैं। पता नहीं किस गाड़ी को उन बदमाश ने तोड़ दिया। चलो आगे चलकर देखते हैं। अरे ये क्या, देखो यहाँ तो बहुत सारे पत्थर पड़े हैं। अरे पत्थरों के नीचे तो गाड़ियाँ दबी हुई है। चलो बच्चों, ये पत्थर साइड करते हैं। लगता है ये हरकत भी उस बदमाश की है। वो जो बदमाश बच गया है धुलाई से, वो सब ये सब तो वो ही बदमाश कर रहा होगा। चलो बच्चों, सारे पत्थर साइड में कर देते हैं। अरे देखो, ये आयशर ट्रैक्टर है। अरे इसका टायर कहाँ है? बच्चों, हमारे पास जो टायर है लगता है वो इसी गाड़ी का है। चलो अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, ये गाड़ी हमने ठीक कर दी है। अरे ये देखो, ये फार्म ट्रैक्टर है। कितना मस्त है बच्चों, ये तो बिल्कुल ठीक है। अरे ये फार्म ट्रैक्टर है, ये भी बहुत प्यारा है। ये तो ट्रॉली वाला फार्म ट्रैक्टर है। लेकिन बच्चों, इन गाड़ियों को पत्थरों के नीचे दबाकर वो बदमाश कहाँ चला गया? अरे कहीं आगे कोई और गाड़ी ना तोड़ रहा हो। चलो हल्क भाई, जल्दी चलते हैं और आगे गाड़ियों को देखते हैं। अरे देखो हल्क भाई, एक बदमाश एक बड़ी ट्रैक्टर गाड़ी को लेकर खड़ा हुआ है। अरे ये बदमाश तो इस ट्रैक्टर गाड़ी को तोड़ने वाला है। चलो हल्क भाई, जल्दी आओ और इस बदमाश की धुलाई कर दो। उन दोनों की तरह इसे भी यहाँ से भगा दो। मारो हल्क भाई, मारो मारो मारो। देखो बदमाश, गाड़ियों को तोड़ते हो। चलो हल्क भाई से अपनी धुलाई करवाओ। देखो हल्क भाई, मारो इन्हें, मारो मारो।
देखो बच्चों, हलक भाई ने इस बदमाश की खूब धुलाई की है। अब इसको भी उन बदमाशों की तरह यहाँ से उड़ाने वाले हैं। देखो हलक भाई में कितनी पावर है। हलक भाई ने उसकी खूब धुलाई की है। चलो हलक भाई, अब आप ट्रक गाड़ी में बैठ जाओ आराम से, क्योंकि आपने तीनों बदमाशों की धुलाई कर दी है। जो डोरेमोन, आपने तीनों बदमाशों की धुलाई कर दी है। जो बदमाश नोबिता को तंग कर रहा था, सबकी धुलाई हो गई। देखो बच्चों, वो बदमाश इस ट्रैक्टर गाड़ी को तोड़ने वाला था। देखो, ये तो बड़ा प्यारा मॉन्स्टर ट्रैक्टर है, कितना सुंदर है। अरे इसके टायर देखो कितने जबरदस्त हैं बच्चों। चलो चलो इसे यहाँ से बेच देते हैं। देखो ट्रैक्टर गाड़ी यहाँ से चली गई। चलो हल्क भाई, हमें भी जल्दी जल्दी आगे चलना चाहिए। अरे डोरेमोन, तुम्हारी ट्रैक्टर गाड़ियाँ कहाँ हैं जो तुम एक गाड़ी नोबिता को देने वाले हो? चलो जल्दी उस तरफ चलो। अरे रुको ट्रक गाड़ी, देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत सारी ट्रॉलियाँ पड़ी हुई है। लगता है डोरेमोन इन्हीं गाड़ियों की बात कर रहा था। देखो उनकी ट्रॉलियाँ तो यहाँ पड़ी हुई है। डोरेमोन, क्या यही ट्रॉलियाँ हैं जिसमें से एक ट्रॉली और गाड़ी नोबिता को देने वाले हो? हाँ हाँ, यही गाड़ियाँ हैं। चलो नोबिता, इनमें से कोई एक ट्रॉली तुम ले लो, आगे गाड़ियाँ भी आने वाली है। अरे वाह, देखो ये ट्रॉलियाँ तो बहुत प्यारी हैं। डोरेमोन, मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है ये ट्रॉलियाँ। अब इनमें से मैं कौन सी ट्रॉली लूँ? अरे देखो कौन सी ट्रॉली लूँ? अरे ये वाली ले लेता हूँ। देखो बच्चों, डोरेमोन ने नोबिता को एक ट्रॉली दे दी है। लगता है इस ट्रॉली की गाड़ी आगे आने वाली है। चलो नोबिता, अपनी ट्रॉली में ही बैठ जाओ। अरे हलक भाई, क्या हुआ? आप कुछ कहना चाहते हो? अरे हाँ भाई, डोरेमोन मुझे भी एक ट्रॉली चाहिए। मेरी गाड़ी भी थोड़ी खराब हो गई है, इसलिए प्लीज मुझे भी गाड़ी दे दो। अच्छा ठीक है हलक भाई, आप भी एक ट्रॉली ले लो वहाँ से। देखो बच्चों, डोरेमोन से हलक भाई भी एक गाड़ी चाहते हैं। देखो हलक भाई ने ये वाली ट्रॉली ली है। अरे यहाँ तो रखने की जगह ही नहीं है। नोबिता, तुम इधर आ जाओ। देखो बच्चों, नोबिता इधर बैठ गया। अब हलक भाई अपनी ट्रॉली भी ट्रक गाड़ी में रखने वाले हैं। देखो अब दोनों ट्रॉलियाँ ट्रक गाड़ी में फिल हो गई। चलो अब आगे चलकर इनकी गाड़ियाँ लेते हैं। अरे रुको, देखो डोरेमोन की सारी ट्रैक्टर गाड़ियाँ यहाँ आ गई है। अरे वाह, ये तो बहुत प्यारी ट्रैक्टर गाड़ियाँ हैं। देखो बच्चों, कितनी सुंदर सुंदर गाड़ियाँ। ये जॉन डियर ट्रैक्टर है, ये फोर्ड ट्रैक्टर, और देखो महिंद्रा ट्रैक्टर, HMT ट्रैक्टर। अरे वाह, कितनी प्यारी है। चलो चलो हलक भाई, जल्दी से आप अपनी ट्रैक्टर गाड़ी ले लीजिए। हलक भाई को कौन सी गाड़ी पसंद आएगी? देखो बच्चों, हलक भाई एक गाड़ी लेने वाले हैं। अरे भाई, मुझे तो ये फोर्ड ट्रैक्टर पसंद आया है, मैं तो यही लेने वाला हूँ। देखो बच्चों, हलक भाई को फोर्ड ट्रैक्टर पसंद आ गया। हलक भाई ने फोर्ड ट्रैक्टर ले लिया। अरे नोबिता, जल्दी आओ, तुम्हें कौन सी गाड़ी लेनी है? देखो फोर्ड ट्रैक्टर तो हलक भाई का हो गया। अब तुम कौन सी गाड़ी लेने वाले हो? अरे डोरेमोन, सारी गाड़ियाँ सुंदर हैं, मैं कौन सी गाड़ी लूँ? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, मैं इतना कंफ्यूज क्यों रहता हूँ? देखो कौन सी गाड़ी लूँ? अरे बच्चों, आप मेरी मदद करो, इनमें से कौन सी गाड़ी सुंदर है? जल्दी बताओ मुझे। देखो बच्चों, नोबिता को समझ नहीं आ रहा है कि वो कौन सी गाड़ी ले। अरे नोबिता, तुम ये गाड़ी ले लो। अरे हाँ, मैं तो ये महिंद्रा ट्रैक्टर ले लेता हूँ। महिंद्रा ट्रैक्टर बहुत ही प्यारा है। चलो बच्चों, हलक भाई और नोबिता को दोनों गाड़ियाँ मिल गई है। चलो इनकी ट्रॉलियाँ नीचे उतारते हैं। देखो ट्रॉलियाँ भी बहुत प्यारी है। चलो चलो हलक भाई, जल्दी से ट्रैक्टर गाड़ी को आगे लेकर आओ, हम आपकी गाड़ी में ट्रॉली अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, हलक भाई की ट्रॉली अटैच हो गई है ट्रैक्टर गाड़ी में। चलो हलक भाई, अब आप अपना न्यू ट्रैक्टर लेकर यहाँ से चले जाइए। अरे डोरेमोन, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। देखो बच्चों, हलक भाई अपनी ट्रैक्टर गाड़ी लेकर यहाँ से जा रही हैं। चलो नोबिता, अब तुम अपनी ट्रैक्टर गाड़ी आगे लेकर आओ, हमें ट्रॉली अटैच करनी है।
ये देखो बच्चों, अब हम नोबिता की गाड़ी में ट्रॉली अटैच करने वाले हैं। देखो, नोबिता बहुत खुश हुआ क्योंकि डोरेमोन ने इसे नई गाड़ी दे दी। चलो बच्चों, आपको इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी पसंद है? चलो चलो जल्दी बताओ, हम तुम्हारे लिए भी एक अच्छी सी गाड़ी भेज रही हैं। बाय बच्चों, राधे राधे।